क्या लेके आया? दिखाओ दिखाओ। कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं है। तू जा अपना काम करना। RGB लाइट्स है, मैंने अपने गेमिंग सेटअप के लिए लिया है फिर तो मेरी ट्रांजिशन वीडियोस के लिए भी काम आ जाएगी। चल इसको खोलते हैं। अरे मैं खोलूंगा, मेरी राइट है, तू कटर लेके आ जा। ये ले आई कटर। ठीक है, अभी खोल रहा हूँ। ये तो फेंक रहा हूँ यार, इसमें तो ये बैग भी है। ये रही हमारी लाइट, देख कैसी लग रही है। पर ये चलेगी कैसे? एक ही मिनट लगेगा मुझे तो। अरे ये देख पीछे बटन है, यहाँ से दिखते कैसे चली।